हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू डॉक्टर आरिश चैनल। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। व्यूअर्स आज हम आपके साथ शेयर करेंगे डॉग बाइट के हवाले से उसके इंजेक्शन के हवाले से। रेबियो इंजेक्शन है और इसके साथ ही एक वेरिएब इंजेक्शन है। इस इंजेक्शन को किस तरीके से लगाते हैं, कब लगाते हैं, इसकी ट्रीटमेंट क्या है, हम कंप्लीट आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल में न्यू है तो प्लीज़ व्यूअर्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें, बीच में बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आपको समझाने वाली हूँ। जब भी कुत्ता आपको काटे तो आपसे डॉक्टर कौन से सवाल पूछ सकते हैं और कौन से सवाल आपने करेक्ट देने हैं, 100% करेक्ट देने हैं आपने। तो सबसे पहले वो आपसे, जब आपको कुत्ता काटेगा तो सबसे पहले डॉक्टर आपसे ये पूछेगा कि आपने कुत्ते ने आपको किस टाइम काटा है, यानी हॉस्पिटल में और डॉक्टर कुत्ते के काटने में इसकी बीच का जो टाइमिंग है, आपने वही टाइमिंग नोट करनी है और अपने डॉक्टर को बतानी है। यानी फॉर एग्ज़ाम्पल 11 बजे कुत्ते ने आपको काटा है तो इसका मतलब 11 बजे काटा है और आप हॉस्पिटल में पहुँचे 12 बजे, तो बीच में आया 1 घंटा, यानी 1 आवर्स बीच में आया। तो आपने डॉक्टर को बताना है कि 1 घंटा हो चुका है। ठीक है वर्स, करेक्ट टाइम बताना है, बिल्कुल भी झूठ नहीं बोलना। कुछ लोग घबरा जाते हैं और टाइमिंग को आगे पीछे कर लेते हैं, तो बिल्कुल भी आपने घबराना नहीं है और इसी तरीके से करेक्ट आंसर देना है। और व्यूअर्स इसके साथ ही दूसरा आंसर, ये क्वेश्चन ये हो सकता है कि कुत्ता कई तरीके का होता है। वो घर के कुत्ते भी होते हैं, आवारा कुत्ते भी होते हैं, पागल कुत्ते भी होते हैं। 3 किस्म के कुत्ते होते हैं। जो घर के कुत्ते होते हैं उनको ज़्यादातर वैक्सीन लग चुके होते हैं। तीसरे नंबर पर जो आवारा घूम रहे होते हैं उससे भी इतना नुकसान नहीं होता किसी भी पेशेंट को, ठीक है, किसी भी इंसान को। और तीसरा जो है, जो पागल होते हैं, उससे आपको 100% नुकसान है। वैसे नुकसान तो इन तीनों से ही है, तीनों ही कुत्ते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो नुकसान है, सबसे ज़्यादा जो इंसान का मौत वाक़या हो सकता है वो है पागल कुत्ते से। तो इन तीनों कुत्तों में से कोई भी आपको काट सकता है। तो सबसे पहली बात यह है, तो डॉक्टर आपसे ये पूछेगी कि जिस कुत्ते ने आपको काटा है वो कुत्ता कैसा था। यानी वो आपसे पूछेंगे, फॉर एग्ज़ाम्पल लोग बाइक पे आ रहे होते हैं, कुत्ता काट लेता है, ठीक है वर्स। कुछ लोग रास्ते पे चल रहे होते हैं, कुत्ता काट लेता है। और कुछ लोग एक जगह पे खड़े हैं और अचानक सा कुत्ता आ जाए उसको काट ले, ठीक है वर्स। 3 किस्म के हो गए हैं। तब इनमें से डॉक्टर आपसे ये पूछेगी कि जिस कुत्ते ने आपको काटा है किस तरह काटा है। आप चल रहे थे, बाइक पे थे, आप खड़े हुए थे एक जगह पे, ठीक है वर्स। तो आपने करेक्ट आंसर इसका भी देना है कि आप किस कंडीशन में थे उस टाइम। तीसरी बात यह है कि कुत्ता इस वक्त कहाँ पे मौजूद है। ज़्यादातर कुत्ते जैसे कि आवारा होते, पागल होते, तो वो काट के भाग जाते हैं, तो आपने वो भी बताना है करेक्ट। कुछ घर के कुत्ते होते हैं जो काट जाते हैं, उसका भी आपने बताना है। हाँ, वैक्सीन लगती है कुत्तों को। अगर घर का कुत्ता है, उसने आपको काटा है, उसको वैक्सीन लगी है या नहीं लगी, ये बात भी आपने करेक्ट बतानी है डॉक्टर को। सारी इन्फॉर्मेशन आपने इसीलिए बतानी है ताकि वो उसकी तरतीब से, उसी तरीके से आपको मेडिसिन आपको ट्रीट कर सके। सीवर्स, इनमें से एक भी बात आपने झूठ नहीं बतानी। दूसरी बात है कि ज़्यादातर डॉक्टर पूछते हैं कि जिस कुत्ते ने आपको काटा क्या वो कुत्ता था या कुतिया थी, मतलब बच्चों वाली कुतिया थी जिसने आपको डांटा। क्योंकि ज़्यादातर ऐसा होता है कि कुत्ते के पास बच्चे लेटे हुए हैं और आप उसके पास से गुजर रहे, तो उनको डर लगता है कि कहीं आप उसके बच्चों को नुकसान ना पहुंचाए, तो डर के मारे वो आपको काट लेता है, ठीक है वर्स। तो इस तरीके से ये 3 किस्म के कुत्तों के हवाले से मैंने आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी है। सो उम्मीद करती हूँ इनमें से कोई भी क्वेश्चन आपको मुश्किल नहीं लगा होगा। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है और यही क्वेश्चन का आपने करेक्ट आंसर देना है डॉक्टर को। सो प्लीज़ अपने डॉक्टर को करेक्ट आंसर दिया करें, करेक्ट टाइम बताया करें। आप करेक्ट टाइम बताएंगे, करेक्ट आंसर देंगे तो इससे आपको भी फ़ायदा होगा, डॉक्टर को भी आसानी होगी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने में। सो व्यूअर्स, अब चलते हैं कि इसके इंजेक्शन कैसे होते हैं और उसको कैसे लगाते हैं। सो व्यूअर्स, ये जो इंजेक्शन है एक वेरिएब इंजेक्शन है, ठीक है बस। आप देख सकते हैं, ये देखिए, रेबीज़ एंटीसीरम इक्वेन 1000 IU यानी 5 ml इसके अंदर होता है, ठीक है वर्स। इसके साथ ही रोड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन फॉर इंट्रामस्कुलर इसको लगाया जाता है, ठीक है वर्स। और इसके साथ ही प्राइस तो इसकी ज़्यादा होती है, ज़्यादातर गवर्नमेंट हॉस्पिटल वाले ही इनको लगाते हैं। सो व्यूअर्स, कोशिश कीजिएगा ये
ये इंजेक्शन आपको प्राइस बता देती हूँ, 1279 रुपीज़ है इनकी जो प्राइस है वो है। सो व्यूअर्स, ये इंजेक्शन किस तरीके से लगाया जाता है, ये वेट के हिसाब से लगाया जाता है। जिस जगह पे आपको काटा है उसी जगह पे वेट के हिसाब से, फॉर एग्ज़ाम्पल एक बेबी है, एक बच्चा है फॉर एग्ज़ाम्पल, उसकी वेट है 20 kg, ठीक है व्यूअर्स, 20 kg उनका वेट है, तो उनको लगेगा ये 3 cc उसी जहाँ पे काटा है उसी जख्म की जगह पे उसको ये इंजेक्शन लगेगा। और व्यूअर्स, ये वाली जो इंजेक्शन है ये इंसुलिन है, रेबियो इंसुलिन है। इसको जो इंसुलिन का छोटा सा 1 cc होता है, यानी 100 यूनिट वाला, उसके ज़रिए इसको लगाया जाता है दोनों हाथों पे, इंट्रामस्कुलर लगाया जाता है। और व्यूअर्स, इसको फ्रीज करके रखते हैं, बाहर नहीं रखते इस वैक्सीन को। और इस वैक्सीन के 4 डोज होते हैं, आपने चारों डोज करेक्ट टाइम पे आपने जाना होता है, कोई भी डोज आपने मिस नहीं करना होता है। अगर कोई भी वैक्सीन आप मिस करेंगे और टाइम पर नहीं लगवाएंगे तो वो दोबारा से रीन्यू कराएंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, जिस तरीके से टीबी का इलाज होता है, टीबी की ट्रीटमेंट होती है, अगर आपने एक भी मेडिसिन ज़ाय नागा किया उसमें, तो आपने दोबारा से वो स्टार्ट करवाना है। तो इसी तरीके से ये वैक्सीन भी होते हैं, इसको भी आपने उसी तरीके से बिल्कुल भी बीच में ना नहीं होना, वो डॉक्टर आपको बताएंगे, वही आपको एडवाइस करेंगे कि कब कब आना है और किस तरीके से इसको लगाना है, ठीक है। वर्ष तो टाइम का ख्याल रखिएगा और जो क्वेश्चन मैंने बताए हैं उसका करेक्ट आंसर दीजिएगा। सो उम्मीद करती हैं दूसरी बात आपको ये बता दूँ कि अगर कुत्ता काटे तो इससे 100% मौत है। इस बात को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें, चाहे वो बच्चे को काटे चाहे वो बड़े का। कोशिश कीजिए कि उसको जल्द से जल्द हॉस्पिटल पहुंचाए और उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करवाए। तो उम्मीद करती हूँ व्यूअर्स, आज की ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो को भी लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स में भी शेयर किया करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, बहुत सारे मेडिसिन के हवाले से हम आपको बताएंगे, इन्फॉर्मेशन देंगे, ठीक है व्यूअर्स। अपना ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।